अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप। उम्मीद करता हूँ कि तमाम दोस्त खैर आफियत से होंगे। आज मेरे पास एक एसएमडी लाइट है जिसको आज रिपेयर करते हैं। वीडियो अच्छी लगे तो अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर किया करें और अपनी मोहब्बतों का इजहार भी किया करें। तो जल्दी से वीडियो को शुरू करते हैं। जी तो दोस्तों ये देखें दोस्तों, मेरे पास एसएमडी लाइट आ चुकी है। आज हम इसको रिपेयर करेंगे और इसके ये 3 बल्ब वाली एसएमडी है। इसके अंदर जो मसला था कि इसमें बहुत ज़्यादा पानी जा चुका था, जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा सर्किट ख़राब हो चुका था। जगह जगह से इसके कार्बन की स्मेल आ रही है और इसके काफ़ी सारे कंपोनेंट ख़राब हो चुके हैं। मैं आपको एक जल्दी से इसका शॉर्टकट तरीका बताता हूं, क्योंकि ये एक मॉसफेट ऐसी होता है। आपने ऐसा करना है कि सीरीज़ पर एक 12 वोल्ट का चार्जर लगाकर इसके पॉइंटों को मिक्स करना है और देखना है कि किस पॉइंट पे इसकी रीडिंग या ये चलता है। ये देखें, इसका जो आखिरी सिरा है ये देखें। अब हम इसको इस रुख पर देखेंगे। ये देखें, इसकी पहली पिन और इसकी भी पहली पिन। ये देखें, इस पहली पिन पे लगाने पे बहुत ज़्यादा अच्छे तरीके से वर्क करता है। इसका तरीका वो मैं आपको बताता हूँ कि आपने इस पे एक कार्बन लगानी है। ये देखें दोस्तों, ये देखें, इसको ऐसी को मैंने बाईपास किया है और ये देखें इसका बिल्कुल फुल लाइट चल चुकी है। आपने भी इस तरह अपनी लाइट को वैसे कबाड़ में फेंकने की ज़रूरत नहीं है। ये देखें, अब हम इसको चला रहे हैं। ये देखें फुल लाइट है, क्योंकि कैमरे में थोड़ा सा कम नज़र आती है, लेकिन बहुत ज़्यादा बेहतरीन तरीके से रिपेयर हो चुकी है। तो अब हम इसको जल्दी से फिट कर लेते हैं और आपने इसको थोड़ा थोड़ा क्लीन करना है, क्योंकि ये ऐसी सिर्फ मॉसफेट का काम करता है। अभी मैंने इसको बाईपास किया है